तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करेंगे अरवी की। अरवी का इस्तेमाल आंतों की खुश्की को दूर करके तरी पैदा करता है। अरवी ब्लड प्रेशर को कम करती है। ये जल्दी अमराज में बिलखसूस फ़ायदा देती है और जल्द की खुश्की और जिस्म की शिकनें दूर करने में मदद देती है। अरवी का इस्तेमाल सीने की खुश्की के लिए मुफीद पाया गया है। अरवी के इस्तेमाल से खून की खराबियाँ दूर हो जाती हैं।